अच्छा, तो कैसे हैं आप लोग? अरे ये क्या मजाक था। अरे इसका तो फ्लो ही समझ में नहीं आया। कोई बात नहीं, आगे का फ्लो हम दिखा देंगे। सोलो में रैंक पुश करने के लिए क्या करना पड़ता है आपको अब हम ये बताएंगे। कौन रैंक पुश करने के लिए ऐसे तो कुछ नहीं कर पाएगा। जैसे आपने देखा ये मेरा कुछ नहीं कर पाया। मेरा नेट थोड़ा मर के चल रहा है, बुखार लगा है नेट को। रैंक पुश करने के लिए आपको रश बहुत कम करना है, आपको कवर करके खेलना होगा। जैसे कि देख रहे हैं, जैसे मैं कितना कैंप कर, बहुत ज़्यादा कैंप करना था, हद से भी ज़्यादा, जितना आपने सोचा भी नहीं होगा। आपकी रश खेलने की आदत होगी पर कॉम करने के लिए रश बहुत कम। हाँ, जो प्रो है भाई उसकी मैं कुछ कह नहीं सकता। प्रो लोग रश करके खेल सकते हैं, जिसे अपने पर भरोसा है, जिसकी वो मार सकते हैं ज़्यादा बंदे। जो बंदे 2 बंदे मारने की अपनी हिम्मत रखता है वो रश करके खेल सकता है, पर देख के आगे पीछे, नहीं तो कैंप पूरा बेकार। कहीं गलती से भी मार दे तो आपका बहुत लॉस होगा, केडी भी लॉस होगा, रैंक भी नहीं बढ़ेगी और रैंक भी माइनस होगी, केडी भी माइनस होगी। आपको हर मैच में कम से कम 10 बंदे तो मारने ही होंगे कॉन्टेंट पुश करने के लिए। जो आपके पास नहीं है, मुझे उतना खेलना नहीं आता है ऐसे तो। मैं तो एक बंदे को भी मारने की हिम्मत नहीं रखता ब्रो, फिर भी मैं कॉन्टेंट पुश करने की सोचता हूँ। बताओ, तो आप लोग तो भाई हो गई कुछ प्रो। अब इस बोट का थोड़ा सा गेम देखो, स्कोप तक नहीं मिला यार, क्या ज़िंदगी है। चलिए यार निकलते हैं यहाँ से, ड्रॉप की तरफ वहीं मिलेंगे बंदे। दूसरों को मैं बताता हूँ कैंप करके खेलने के लिए, मैं खुद रस्ट खेलता हूँ। मेरी आदत है भाई स्क्वाड में खेल जाता है। इस पहली बार सोलो में रैंक कर रहा हूँ। ओम के चक्कर में आ तो गया मैं, कहीं वहाँ पर बैठे हुए बंदे मेरा ओम ही ना भेजा मेरे को। कोई तो दिखाई नहीं दे रहा अभी। अरे कोई पागल मेरी आगे। अरे ये क्या मजाक है, ओम तो मिली नहीं। अब यहीं से छत पे से हम बंदे भटकाएंगे। अब खुद के पैर पे नहीं, दूसरा बंदा भी है। अच्छा जो ऊपर ही आ रहा है। हाँ भाई तेरा भी, वो दो बंदे सोलो में 2 बंदे टीम अप कर रखा है। अच्छा जी, बंदा है कहाँ, दिख भी नहीं रहा।
मतलब ये क्या मजाक है। फिलहाल तो इसके ऊपर चढ़ो और इसके ऊपर चढ़ो, उसके बाद ही कुछ जुगाड़। अरे जी, नशा कर लिया, गांजा फूक के खेल रहा हूँ। हाँ भाई तू ऊपर आ, देखो नेड मार रहा है हाला चूतिया इंसान। हाँ तो ऊपर तो आ भाई, ये साला बोट भी नहीं। हाँ तेरा इंतज़ार है, देखो तो रिलोड कर लूँगा। अबे कितना नेड मारेगा, घर के अंदर तो हूँ नहीं मैं जो तेरे नेड से मरूंगा। आजा भाई आजा, 5 किल करने मुझे। अबे टूटा ना आई जा, कहीं इधर उधर से भटका दे, हर तरफ देखना पड़ेगा। भाई तुम्हें रश तो बिल्कुल करना ही ना, करना ही नहीं है। देखो उसे वो क्या क्या नशे कर रहा है नीचे मुझ पर रश करने के लिए, तुम्हें करना ही नहीं है। पर वो देख, हद हो गई इस बंदे की तो देखियो। और मुझसे बड़ा कैंपर है तो साला, ये भी रश कर ही नहीं रहा। एक उससे अगले घर में भी है बंदा, उसे भी देखना पड़ेगा। पहले ऐसे तो इसका लूटते हैं सामान, मामला पानी। इस पे तो इतना मामला पानी उठा भी नहीं पा रहा हूँ बे, ये कैसा मजाक है। सारा मामला पानी फेंकना पड़ेगा। मशीन गन है साथ तो करने की क्या बात। तू आजा, तू आजा, तू भी आजा। गेम लेक कर रहा है वीडियो में हमको। एक बंदा मेरे को इस घर में आते हुए दिखा था। रश कर रहा हूँ, गलती है मेरी, फिर भी देखते हैं क्या होता है। अरे इधर ही तो आया था, कहाँ गया। फुटप्रिंट भी नहीं आ रहे बंदे के, तो हिल भी नहीं रहा है। ऐसा लग रहा है पिक पकड़ के बैठा साला। देखो पिक ही पकड़ के बैठा था, पिक टीम अप करने की कोशिश करता हूँ।